जिस प्रकार माता पिता अपने बच्चों को सुख प्रदान करने के लिए सारी सुख सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं, वैसे ही भगवान ने प्रकृति बनाई है जिससे उसे जीवन जीने में आसानी हो। प्रकृति क्या है? प्रकृति एक अनमोल धरोहर है। प्रकृति हमारे चारों तरफ फैली हुई है। प्रकृति 5 तत्वों से मिलकर बनी है: पानी, हवा, आग, पृथ्वी, आकाश। ये सारे तत्व मिलकर एक मजबूत सृष्टि का निर्माण करते हैं। प्रकृति हमें मुफ्त में सूर्य की रोशनी प्रदान करती है, धरती पर रहने की जगह देती है, आग हमें भोजन बनाने में सहायता करती है, हवा हमें सांसें देती है और पानी हमारा जीवन है। प्रकृति हमें इतना सब कुछ देती है, परंतु हम प्रकृति को क्या दे रहे हैं? प्रदूषण। हम पेड़ों को लगातार काट रहे, कारखानों से निकलने वाले धुएं, गंदे पानी को ऐसे ही छोड़ दे रहे, पॉलीथीन का लगातार प्रयोग कर रहे, फसल ज्यादा हो इसलिए कीटनाशक दवाओं का प्रयोग कर रहे, जिससे प्रकृति को नुकसान पहुंच रहा, पानी का दुरुपयोग कर रहे हैं।